हेलो एंड वेलकम दोस्तों, जैसे जी महेश यू वाचिंग ज्ञान सीरीज। दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं BM800 माइक के लिए। अगर आपको जो है गाना गाने का शौक है, सिंगिंग का शौक है, तो आप इस जो है माइक का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास ये BM800 का कंडेंसर माइक्रोफोन है। आप इसे जो है मोबाइल में भी बड़ी आसानी से यूज कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा माइक्रोफोन है। हम इसे जो है माइक जो अनबॉक्स कर लेते हैं और आपके लिए बताते हैं इसमें क्या क्या है। तो दोस्तों ये हमारा मेन माइक, यहाँ पे माइक का बॉक्स है। यहाँ पे एक केबल है जो मैंने अलग से मंगाई है, क्योंकि मुझे ये माइक के लिए स्मार्टफोन में यूज़ करना है, तो आपके लिए भी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप ये अमेज़ोन से डायरेक्ट ख़रीद सकते हैं। तो इसे हम फिलहाल में साइड करते हैं। एक बार पहले दिखा देता हूँ किस टाइप की है। यहाँ पे जो है 3.5 mm जैक दिया है, और यहाँ पे दो यहाँ पे पोर्ट दिए हैं। इनमें आप माइक और स्पीकर यानी आप जो है अपना हेडफोन दोनों यूज़ कर सकते हैं साथ में। तो ये जो केबल है इसे हम रख देते हैं अभी फ़िलहाल में साइड में, और इसे भी मैं साइड में कर देता हूँ। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे लिखा है कंडेंसर माइक्रोफोन है, इंटरनल और ओके स्टूडियो, और ये वगैरह वगैरह फीचर्स लिखे हैं यहाँ पे भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये ब्रांडिंग वगैरह दी हुई है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक्सीलेंट क्वालिटी ऑफ वॉइस एंड म्यूजिक प्रोफेशनल। तो इसमें काफ़ी अच्छी जो है नॉइस मिल जाती है। यहाँ पे कुछ फीचर्स हैं जो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे आप ये वीडियो देख लेंगे तो आपको सारे फीचर्स पता चल जाएंगे। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं, और ओपन करने के लिए हम इसे यहाँ से हटाते हैं। ओके, ये ओपन हो गया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक ये रबर का ये फ़िल्टर मिलता है हमें। तो इसे हम फिलहाल में साइड में करते हैं फ़िल्टर के लिए। इसके बाद ये एक स्टैंड मिलता है, इसके थ्रू हम इसे जो है यहाँ पे अटकाएंगे, जो है स्टैंड पे हम लगा सकते हैं। तो हम इसे निकाल लेते हैं और आपके लिए मैं बताता हूँ। आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे ये कि ये हमारे लिए यहाँ पे स्टैंड मिला है। यहाँ पे हम अपने जो है ट्राइपॉड पे ये जो माइक्रोफोन माउंट पे जो है इसे माउंट कर सकते हैं। तो इसे मैं साइड में करता हूँ। उसके बाद आप देख रहे हैं ये एक केबल मिलती है, ये हमारे जो है माइक में लग जाएगी। इसकी जो लेंथ है लगभग 5 फीट के अराउंड है, और मैं जो एग्जैक्ट लेंथ है वो आपके लिए डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेन हमारा जो है कंटेंट वह है हमारा माइक। तो आप देख पा रहे हैं ये कुछ इस तरीके का कुछ माइक है, काफ़ी अच्छा है डिज़ाइन वगैरह में। इसके साथ ये सारी चीज़ें आपकी ये माइक ये आपके लिए केबल ख़रीदना पड़ेगी, और ये सारी चीज़ें आपके लिए जो इसके साथ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। तो आप देख सकते हैं। ये दोस्तों आपने देख लिया है ये जो माइक कैसा है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, एल्युमिनियम से बना हुआ है, और ये कंडेंसर माइक्रोफोन है, और आप इसे मोबाइल में भी यूज कर सकते हैं। वो मैंने आपके लिए केबल बताई हुई है, तो आप उस केबल के थ्रू अपने मोबाइल में भी आप इसे यूज कर सकते हैं। और सेकंड बात ये आप जो इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बैकग्राउंड नॉइज जो है काफ़ी ज़्यादा रिमूव कर देता है। अभी आप जो माइक्रोफोन जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है बोया का M1 माइक, उससे आप सुन रहे हैं। लेकिन ये तो मतलब ये वाला जो बोया का है ये यूट्यूबर्स के लिए काफ़ी अच्छा है, और सिंगिंग के लिए जो BM800 काफ़ी अच्छा है। तो अब हम अपने मोबाइल में जो है BM800 को अटैच कर लेते हैं, और आपके लिए बताता हूँ मैं इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों आप साउंड क्वालिटी सुन रहे हैं वो BM800 से सुन रहे हैं, तो आपको अंदाजा लग गया होगा इसका साउंड क्वालिटी कैसी है। अभी मैं बगैर फिल्टर के यूज़ कर रहा हूँ। अब इसके साथ जो फिल्टर आया है हम उसके साथ जो है इसे यूज़ करते हैं। ओके, अब मैंने फिल्टर लगा लिया है, और आप देख सकते हैं जो है फिल्टर के साथ क्वालिटी कैसी आ रही है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर हमारे चैनल की वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।